हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपके लिए लाई हूँ जायफल की एक होममेड रेमेडी। अगर आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ जाता है और उसको सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है और उसके सीने में कफ जम जाता है, तो आज मैं आपके लिए ये होममेड रेमेडी लाई हूँ जिससे आपके बच्चे को बहुत ही फ़ायदा मिलेगा और उसके सीने में जमा कफ बहुत ही जल्दी और आसानी से निकल जाएगा। तो चले हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेमेडी। मैंने एक जायफल का टुकड़ा लिया है और उसको ग्रेटर में ग्रेट कर लिया है। मेरा बच्चा 1 साल से बड़ा है तो मैंने इसलिए इसको ग्रेट किया है। अगर आपका बच्चा 6 महीने से छोटा है तो आप उसको सिल में पीस कर और अपने ब्रेस्ट मिल्क में मिला कर भी उसको पिला सकते हैं। तो मैंने इसको स्पून में ले लिया है। आपको इसकी बहुत ही थोड़ी सी क्वांटिटी ही लेनी है क्योंकि जायफल बहुत गर्म होता है। और मैंने अपने बच्चे को नॉर्मल वाटर में नहीं बल्कि आरओ के पानी में मिलाकर इसको पिलाया है और आपको भी आरओ के पानी में ही मिलाकर पिलाना है। अगर आपके पास आरओ वाला पानी नहीं है तो आप बॉयल वाटर भी ले सकते हैं। और इसको आपको रोज़ रात को 3-4 दिन तक ही पिलाना है। आप खुद देखेंगे आपका बच्चा इसको पीते ही 2-3 दिन में ही उसके सीने में जमा कफ भी निकल जाएगा और आपका बच्चा आराम से सो पाएगा और खेल भी पाएगा। हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। मैं आपके लिए ऐसे ही होममेड रेमेडी लाती रहूँगी। बाय बाय।